वो हम हैं। हेलो अंग्रेजी मुंगेरी लाल, अंडे बहुत नाजुक होते हैं, उन्हें हाथ ना लगाएं तो ही अच्छा होता है। ओह, हमारा गुस्से से लाल दोस्त, क्या पेंटिंग बनाया तुमने, वेरी गुड। ओह अच्छा, ये दरअसल हमें अपना दुख दर्द पेंट करना था, इसलिए मैंने तुम्हारी पेंटिंग बनाई। एक्चुअली ये तो शुरुआत है, आगे आगे देखो। हाँ? ये काफी अच्छा है। ओह, इसका टाइटल है हरा भरा कबाब, और हाँ, इस पेंटिंग का नाम है बाय बाय। कलाकार हो तुम तो। हमें इनका घर मतलब पागल खाना दिखाइए ना। बेकार सा। ऑलराइट, ये सब क्या चल रहा है और यहाँ क्यों आए हो और कब तक रुकने वाले हो? क्योंकि अगर नहीं रुकने वाले तो और भी पिग्स यहाँ पर क्यों आ रहे हैं? यार तुम लोग हमेशा ऐसा क्यों करते हो? वो मेरा घर है। बस बहुत हो गया। अगर सिर्फ मेहमान हो तो बोरिया बिस्तरा लेकर यहाँ शिफ्ट क्यों हो रहे हो? कौन हो तुम? टेररिस्ट, पायरेट या पुलिस से भाग रहे हो? बड़ी साईं कैसा बेहुदा सवाल पूछता है। क्योंकि और कोई नहीं पूछ रहा है। हम तुमको आखिरी चेतावनी देता है, इस मामले में अपनी चोंच मत घुसाओ। क्यों ना घुसाऊं? मैं यहाँ रहता हूँ, मेरा पूरा हक है। गुस्सा किसी चीज का हल नहीं होता। चलिए आगे चलिए। हम यहाँ क्या कर रहे हैं? ये तो बीच आज का दिन बहुत अच्छा है मेरे लिए। घोंचू। काश हम आपसे हेल्प मांग सकते हैं। क्या आइडिया है? हे चक, सुन, जुक करके नीचे आ जाओ। दरअसल मैंने चक को नीचे बुलाया था, उसकी बहन को नहीं। तुम्हें लगता है मेरी सुंदरता का राज सिर्फ योगा है? मैं उड़ूंगा फटूंगा। ओ यारो, बस धोके आया। बॉम्ब यार, शर्म कर। मैं कह रहा था ना, इन पिक्स की नीयत में मेजर खोट है और हमें इस मामले की छानबीन करनी होगी। मगर किस चीज की छानबीन? लगता है हमारे लिए झूला वूला बना रहे हैं। आने दो, सब तैयार? किंतु परंतु अजीब तो है। मेरी मदद करो। परफेक्ट। यार तुम्हें सच में यहाँ पर कोई गड़बड़ नहीं लग रही है? अगर कोई है जो इन पिक्स का पर्दाफाश कर सकता है तो वो है जाबाज ईगल बाबा। पेड़ को बनाऊं पौधा, चट्टान को कंकर। टेस्टी, यम यम यम। बचना है हसीनो। हेलो बच्चियों। ऐश कर यार। जाबाज ईगल बाबा अभी भी जिंदा है? क्या वो कभी भी जिंदा थे? और अगर जिंदा थे तो कहाँ जिंदा थे? बुद्धि ताल के पार उस पुराने पेड़ पर। ये सिर्फ एक कहानी है। इस आइलैंड का हर कोना मुझे पता है। मुझे तो कहीं नहीं दिखे। कहाँ है वो? बादलों के पार, वहां ऊपर उस पहाड़ पे। और सच कहूं तो मुझे तुम दोनों की हेल्प चाहिए। हमारी क्या? फिर से बोलना जरा। कुछ नहीं, वो बस मुझे तुम दोनों की हेल्प चाहिए। ओह आई एम सॉरी, तुम्हारे घमंड के शोर में सुनाई नहीं दे रहा। एक बार जोर से साफ साफ फिर बोलोगे प्लीज? मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए। ओह, तो पहले क्यों नहीं बताया? बॉम्ब। जय ईगल बाबा की। अगर वो सच में जिंदा हैं, तो हमने उनकी आवाज पहले कभी क्यों नहीं सुनी? मुझे क्या पता? हो सकता है सुनी हो। वैसे जाबाज ईगल बाबा की आवाज होगी कैसी? पता है, मुझे लगता है मुझे पता है। शायद ऐसी होगी। अरे नहीं, कुछ ऐसी होगी। कका कका, मतलब मेरे हिसाब से लगभग कुछ ऐसी टाइप की होगी। या ऐसी भी हो सकती है। हाँ यार, हो सकता है, पर मेरे हिसाब से चांस ज्यादा है कि कुछ ऐसी हो। एकदम सही है ना? नहीं, आई थिंक उनकी आवाज थोड़ी दमदार होनी चाहिए, थोड़ी सी और वजनदार, जैसे कि दोनों अपनी बकवास बंद करो प्लीज।
ओह, पागल खाने के वार्डन जैसा हाल है मेरा। तुम गुस्से में कितने क्यूट लगते हो। हम गलत पहाड़ पे चढ़ गए। पैर पकौड़े बन गए हैं। ओह वाह, ये तो सच में कमाल है यार। बुद्धि ताल का पानी। लेक में लास्ट बंदा सड़ा अंडा। जल्दी करो, सड़े अंडा। बिल्कुल जैसा कहानियों में सुना था। सच बोलना, क्या मेरी बुद्धि बढ़ गई? ओ हाँ, ढेर सारी। तुम पहले थोड़े बुद्धू थे, अब फर्क पता लग रहा है। देखो तुम मेरी इंसल्ट कर रहे हो, पर मैं बुरा नहीं मानूंगा, क्योंकि अब मैं स्मार्ट हो गया हूँ, सुपर स्मार्ट हो गया हूँ। ये जगह बिल्कुल खंडर है, जैसे यहाँ कोई सालों से आया ही ना हो। ये क्या कर रहे हो? बाहर निकलो वहां से। उसके मुंह में मत थूको। अरे तुम वापस तो मत थूको। अब निगलना मत प्लीज। या वो क्या था? चलो निकलो अभी के अभी, चलो। बम, कितना धीरे चलोगे? रेड, मुझे लगता है मेरे सारे पाप धुल गए। चुप रहने का क्या लोगे? वही है। खारा समंदर। कह दो कि ये सब झूठ है, मजाक है। देखा, ये बुद्धि ताल तो बुद्धू ताल निकला, एक्चुअली सुसु ताल निकला। देखते ही रहोगे या कुछ बोलोगे भी, या कुछ बोलने के लायक ही नहीं रहे। हमें देख लिया शायद। अच्छा, क्या बात कर रहे हो? तुमने पहला पड़ाव पार कर लिया है, तुमने मुझे ढूंढ लिया है। पेश है महाशक्तिशाली जाबाज ईगल। मैं सब कुछ देख सकता हूँ और सब कुछ जानता हूँ। क्या नाम है तुम्हारे? आप तो सब जानते हैं, फिर हमारा नाम क्यों नहीं जानते आप? आओ। मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम कौन हो। भूली भटकी आत्माएं हो जो यहाँ ज्ञान की तलाश में आई हो। वाह गुरु, 1 किलो ज्ञान मिलेगा। ज्ञान खरीदा नहीं जा सकता मूर्ख, उसे हासिल करना पड़ता है। ओ ऐसा? तो फिर हम चलते हैं। नहीं, रुको तो सही। लेकिन क्या मैं तुम्हें ज्ञानी बना सकता हूँ? बिल्कुल बना सकता हूँ। ओके, तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आखिर वो तैयार हो जाओ। ओके। तुम्हारी तीसरी आंख अब खुलने को है। मेरी फूट गई। सही है, छा गए गुरु। वैसे तो मुझे अपनी तारीफ करना पसंद नहीं,